Hello guys, in this video we will discuss about very important topic heart sound. So we will discuss which sound it comes when heart contract and relax. So in this video we will discuss. So heart sound. First of all we will discuss what is heart. So heart is a vital organ in the body. It is a muscular organ that pumps blood throughout the circulatory system. It is situated in between two lungs in the medial sternum. हार्ट इज मेड अप ऑफ 4 चेम्बर एंड 2 आर्टरी एंड 2 वेंट्रिकल। जो हमारा हार्ट होता है वो मस्कुलर ऑर्गन होता है, उसमें 4 चैम्बर्स होते हैं और जो कि मीडियल स्टर्नम के पास सिचुएटेड होता है। सो अब हम डिस्कस करेंगे कि हार्ट में क्या क्या साउंड होते हैं और कौन कौन से साउंड होते हैं। सो हार्ट आर द साउंड प्रोड्यूस्ड बाय मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। जो हमारी कार्डियक साइकिल होती है वो कंप्लीट होती है, तो उसको कंप्लीट होने में जो साउंड प्रोड्यूस होते हैं वो उन्हें हार्ट साउंड बोलते हैं। सो फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द कार्डियक चैम्बर के द्वारा ब्लड का फ्लो होना, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल्स एंड क्लोजर ऑफ वॉल्स ऑफ द हार्ट। हार्ट साउंड आर हियर बाय द प्लेसिंग ऑफ द एयर ओवर द चेस्ट एंड बाय यूजिंग स्टेटोस्कोप। हम हार्ट साउंड को किसकी सहायता से सुन सकते हैं? स्टेटोस्कोप की सहायता से और माइक्रोफोन की सहायता से। दिस साउंड आर ऑल्सो रिकॉर्डेड इन ग्राफिकली, और इस साउंड को हम ग्राफिकली भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। डिफरेंट हार्ट साउंड के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सो 4 हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। हमारे हार्ट से 4 टाइप्स के साउंड प्रोड्यूस होते हैं कार्डियक साइकिल कंप्लीट होने पर। सो फर्स्ट एंड सेकेंड साउंड हर्ट साउंड आर कॉल्ड क्लासिकल साउंड। जो फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड होता है वो क्लासिकल साउंड होता है एंड आर हियर्ड बाय यूजिंग स्टेटोस्कोप। फर्स्ट और सेकंड साउंड को हम क्लासिकल साउंड बोलते हैं और उसे हम स्टेटोस्कोप की सहायता से सुन सकते हैं। एंड 2 साउंड्स आर मोर प्रोमिनेटेड एंड डिसेम्बरल टू स्पोकन वर्ड्स लव और डब। जब 2 साउंड होते हैं वो लव और डब का साउंड हमें सुनाई देता है। जब हम स्टेटोस्कोप की सहायता से सुनेंगे सो हमें लब डब का साउंड सुनाई देगा। एंड द थर्ड साउंड इज माइल्ड साउंड। ये माइल्ड साउंड होता है एंड इट इज नॉट हियर्ड बाय स्टेटोस्कोप इन नॉर्मल कंडीशन। इसे हम नॉर्मल कंडीशन में स्टेटोस्कोप की सहायता से नहीं सुन सकते। बट इट कैन बी हियर्ड बाय यूजिंग माइक्रोफोन, और बट ये माइक्रोफोन की सहायता से हम इसे सुन सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे फोर्थ साउंड के बारे में। फोर्थ साउंड इज द एन इनऑडिबल साउंड। फोर्थ साउंड को हम नहीं सुन सकते, ये इनऑडिबल होता है। इट बिकम्स ऑडिबल इन पैथोलॉजिकल कंडीशन। इसे हम पैथोलॉजिकल कंडीशन में हम सुन सकते हैं ओनली। एंड द साउंड इज स्टार्टेड ओनली अ ग्राफिक रजिस्ट्रेशन। सो ये 4 साउंड के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया। 2 साउंड होते हैं लब डब साउंड, जो कि हम स्टेटोस्कोप की सहायता से सुन सकते हैं और इन्हें क्लासिकल साउंड भी कहते हैं। और थर्ड साउंड जो होता है वो माइल्ड साउंड होता है, इसे हम नॉर्मल कंडीशन में स्टेटोस्कोप से नहीं सुन सकते। और 4 साउंड को हम पैथोलॉजिकल कंडीशन में ओनली सुन सकते हैं। सो अब हम डिस्कस करेंगे इंपोर्टेंस ऑफ हार्ट साउंड। हार्ट साउंड का क्या इंपोर्टेंस है? सो स्टडी ऑफ हार्ट साउंड हैज इंपोर्टेंट diagnostic value in clinical practice because of alteration of heart sound indicates cardiac disease involving valves of the heart। अगर हमें हार्ट साउंड के बारे में स्टडी नहीं की होगी, हमें हार्ट साउंड के बारे में नहीं पता होगा, तो हमें पता नहीं चल पाएगा कि किस वॉल्व में प्रॉब्लम है या किस साइड प्रॉब्लम है या कौन से चैम्बर में प्रॉब्लम है या कहाँ प्रॉब्लम हो रही है। अगर हमें इसके पूरे साउंड के बारे में स्टडी कर ली, हमें पूरे साउंड के बारे में पता है, तो हम साउंड से ही पता लगा सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, कौन से चैम्बर में प्रॉब्लम हो रही है या कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, या इस साउंड से हमें क्या प्रॉब्लम हो रही है, वो सभी हम इस साउंड के हार्ट साउंड के द्वारा पता लगा सकते हैं और स्टेटोस्कोप की सहायता से हम ये साउंड सुन सकते हैं। सो ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर हमें हार्ट की कोई भी डिसीज को पता लगाना है तो हमें हार्ट साउंड का पता होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो आई होप आपको हार्ट साउंड समझ में आए होंगे। 4 तरीके के हार्ट साउंड हमारी हार्ट में होते हैं। सो आई होप यू लाइक माई वीडियो। इफ यू लाइक माई वीडियो सो डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक यू वेरी मच।